हे गाइस, वेलकम बैक टू टेस्टी एंड डिलीशियस। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। और जैसा कि आप सबको पता है कि दिन पर दिन कोरोना के जो केसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, तो ये बेटर होगा कि आप खुद को अंदर से हेल्दी रखें और सेफ़ रहें। तो इसीलिए मैं आज आप लोगों के साथ एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो आपको अंदर से हेल्दी रखेगा, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम पैन में डाल देंगे 2 कप पानी, और इसके बाद इसमें जाएगा आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, और इसे हम रखेंगे मीडियम फ्लेम पर उबलने के लिए। तो इसे हम छोड़ देंगे इस तरह से उबलने के लिए मीडियम फ्लेम पर। इसके बाद हम लेंगे अदरक। यहाँ पर मैंने 1 इंच का टुकड़ा लिया है अदरक का, और इसे हम अच्छे से क्रश कर लेंगे। तो इसे मैंने क्रश कर लिया है, और इसे हम ले लेंगे इस तरह से स्पून में, और इसे हम डाल देंगे पैन में, और इसे मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे। और इसके बाद हम लेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च के दाने, और लेंगे साथ ही में आधा इंच का टुकड़ा दालचीनी का, और इन दोनों को हम क्रश कर लेंगे साथ में। तो ये देखिए मैंने इसे क्रश कर लिया है, और इसे भी हम डाल देंगे पैन में, और इसे हम 2 मिनट के लिए पकाएंगे। और 2 मिनट बाद हम इसमें डाल देंगे गुड़। यहाँ पर मैंने 2 छोटे चम्मच गुड़ इसमें ऐड किया है, और इसे फिर से हम तब तक पकाएंगे जब तक कि ये जो गुड़ है ये मेल्ट नहीं हो जाता। 2 मिनट के लिए और पका ले इसे, गुड़ के मेल्ट होने तक। तो ये देखिए गुड़ मेल्ट हो गया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम उतार लेंगे नीचे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे लेमन जूस। यहाँ पर मैंने हाफ ऑफ लेमन जूस लिया है, इसे इसमें हम डाल देंगे। इसे मिक्स करेंगे अच्छे से। लेमन जूस को हमेशा आप गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद ही डालें, वरना आप इसे लेमन जूस डालकर पका देंगे तो ये जो इसका टेस्ट है ये कड़वा हो जाएगा। तो अब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे, और अब हम इसे सर्व करेंगे। तो आप इसे गरम गरम बिल्कुल पीजिए और अपनी फैमिली को पिलाइए, और अंदर से आप हेल्दी रहिए। ये आपके इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तो आप भी इसे ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और हेल्दी रहें, घर में रहें, सेफ़ रहें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।